फ्रेंड्स, आज हम वीडियो लेकर आए हैं उस टॉपिक पर जो सर्दी के मौसम में आम समस्या के रूप में उभरती है और हर बदलते मौसम में परेशानी करती है। जी हाँ, आपने ठीक समझा। हम आज बात करने वाले हैं कोल्ड एंड कफ के बारे में। आजकल की खांसी थका देने वाली और परेशानी से भरी होती है और साथ ही गले में इन्फेक्शन के कारण दर्द और कुछ निगलने में भी बहुत परेशानी होती है। ऐसे में आपने सुना ही होगा कि घर के बड़े बुजुर्ग मुलेठी खाने की सलाह देते हैं। जी हाँ, इसके फ़ायदे के बारे में विज्ञान और आयुर्वेद दोनों ही बताते हैं। यह न सिर्फ केवल कफ और कोल्ड में बल्कि कई और बीमारियों में लाभकारी है। ऐसे में चलिए पहले जानते हैं किन 3 तरीकों से सर्दी जुकाम में इसका सेवन कर सकते हैं। पहला है, यदि आप गले में खराश से पीड़ित हैं तो आप अपने गले को कुछ राहत प्रदान करने के लिए रोज़ सुबह मुलेठी के पानी से गरारे कर सकते हैं। 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 बड़ा चम्मच मुलेठी पाउडर या आप बस कुछ स्टिक्स को पानी में उबाल सकते हैं। इसे ठंडा होने दें और फिर इसका इस्तेमाल करें। दूसरा है कि आप मुलेठी की चाय भी बना सकते हैं। इसे दिन में 2 से 3 बार पीजिए। यह आपकी खांसी कम करने का काम बखूबी करेगा। इसके लिए आपको मुलेठी की कुछ स्टिक्स को 1 कप पानी में उबालना होगा। उबाल आने के बाद गैस धीमी कर दें और 5 मिनट तक पकने दें। आप इसमें कुछ अदरक, तुलसी और शहद भी मिला सकते हैं। तीसरा है कि आप कुछ मुलेठी की डंडी को मिक्सर जार में ब्लेंड करके स्टोर कर सकते हैं। इससे आपको मुलेठी का पानी या चाय बनाने में आसानी होगी। आप 1 चम्मच मुलेठी पाउडर को थोड़े से गर्म पानी के साथ भी पी सकते हैं। तो देखा आपने कुछ खास बातें जिससे आप मुलेठी का इस्तेमाल करके सर्दी और खांसी को ठीक कर सकते हैं। मुलेठी के अन्य लाभों में है, यह पाचन शक्ति को सुदृढ़ करता है। यह प्रतिरोधक क्षमता मतलब इम्यूनिटी को सुधारता है। पीरियड्स की ऐंठन में भी यह बहुत ही लाभकारी है। यह आपकी याददाश्त को बढ़ाता है। त्वचा के लिए भी यह बहुत अच्छा माना जाता है। बालों के झड़ने और डैंड्रफ जैसी समस्याओं से छुटकारा दिलाता है हमारा मुलेठी। तो दोस्तों, ये थी हमारी मुलेठी संबंधी जानकारियाँ। आप अगर इससे जुड़ी अन्य जानकारियाँ साझा करना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।